एडिटर्स प्राइम टाइम में सबसे पहले बात जहरीली कफ सिरप की, जो 2 राज्यों में 21 बच्चों की मौत का कारण बनी। अब इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई गई है, जिसमें सीबीआई जांच कराने और दवाओं के सुरक्षित होने की जांच की बात कही गई है। एडवोकेट विशाल तिवारी ने सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की निगरानी में एसआईटी की जांच की मांग भी की। मध्य प्रदेश और राजस्थान में जहरीली कफ सिरप पीने से अब तक 21 बच्चों की मौत हो चुकी है। इनमें मध्य प्रदेश में 2 सितंबर से अब तक 17 बच्चे और राजस्थान में 4 बच्चों की मौत हुई है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, केरल, तमिलनाडु और पंजाब ने इस सिरप पर बैन लगाया है। वहीं मामले में तमिलनाडु के ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट ने श्रेयसन फार्मास्यूटिकल्स को कारण बताओ नोटिस जारी किया और 5 दिनों के भीतर कंपनी से जवाब मांगा है। आपको ये भी बता दें कि अब तक कोल्ड्रिफ, इस सिरप का नाम यही है, कोल्ड्रिफ की फैक्ट्री में 350 से ज़्यादा गड़बड़ियां मिली हैं, जो अपने आप में ये बताता है कि ये कंपनी किस तरह की अंधेर गद्दी और किस तरह के एक वातावरण में चल रही थी। कंपनी में स्किल्ड यानी योग्य और प्रशिक्षित कर्मचारी नहीं थे। जो मोटे मोटे तौर पर अनियमितताएं हैं वो हम आपको बता रहे हैं। फैक्ट्री में न सफाई थी और न ही वेंटिलेशन। कई मशीनें टूटी और जंग लगी हुई थी। फैक्ट्री में सुरक्षा के जरूरी उपकरण नहीं थे। घटिया और खराब क्वालिटी का केमिकल यूज किया जा रहा था, जिसे DEG कहा जाता है। 50 किलो ग्लाइकॉल बिना बिल के खरीदा। लिक्विड दवाएं प्लास्टिक पाइप से ट्रांसफर की। फैक्ट्री में दवा छानने की कोई व्यवस्था नहीं थी। केमिकल का गंदा पानी सीधे नालियों में छोड़ा। कफ सिरप का जहरीला घूंट सिर्फ मध्य प्रदेश और राजस्थान ही नहीं, देश और दुनिया की कई जगहों पर मौत की वजह बना है। आपको बताते हैं कि कब कहां DEG ने ये कहर बरपाया। 1972 चेन्नई, तमिलनाडु, तब मद्रास कहते थे चेन्नई को, वहाँ 14 बच्चों की मौत। 1986 मुंबई, महाराष्ट्र, DEG की मिलावट से 14 लोगों की मौत। 2020 उधमपुर, जम्मू कश्मीर, DEG का मिलावटी सिरप पीने से 12 बच्चों की मौत। और 2022 गाम्बिया और उज्बेकिस्तान में भारत से गए सिरप से गाम्बिया में 70 और उज्बेकिस्तान में 65 मौतें। 2022 में ही इंडोनेशिया में 100 से ज़्यादा बच्चों की मौत और 2025 में मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों राज्यों में 20 से ज़्यादा मासूमों की मौत। यानी ये गलती का सिलसिला 1972 से चल रहा है, जिस पर अब तक रोक नहीं लग पाई।